PewDiePie is nothing only bitch lasagna, bitch lasagna, bitch lasagna। मारेंगे हम इसकी गांड दम लगा के, दम लगा के, दम लगा के। मुंह में देंगे इसके मूत नल लगा के, नल लगा के, नल लगा के। फोड़ेंगे हम इसकी चूत बम लगा के, बम लगा के, बम लगा के। क्योंकि PewDiePie is nothing only bitch lasagna, bitch lasagna, bitch lasagna, bitch lasagna। हेलो बेटा लोग, तो कैसे हो यार? क्या बकचोदी दे रहे हो? तुम जो भी दे रहे हो, आज मैं बात करने वाला हूँ PewDiePie के बारे में, या फिर आप इसे बोल सकते हो चाय वाले के बारे में। नहीं समझे? रुको मैं बताता हूँ, ये देखो। I'm here to spill the real tea. I'm T-Series, I'm here to spill the real tea। मतलब इस बंदे का मेन मोटिव तो चाय बाट नहीं है, वो तो टी सीरीज की टी का फायदा उठा रहा है ये अबे एक चीज बता चूतिए इंसान, तुझे अगर चाय वाली बनना था तो यहाँ क्यों आया? 9 साल में तो तू ठेले से टपरे पे पहुंच जाता। छोड़ो यार, ये तो है ही। अब इस इंसान को आप चाय वाले के साथ साथ आप इसे बोल सकते हो लेडी बॉय, या फिर आप इसे बोल सकते हो दाढ़ी वाली लड़की। एक्चुअली से आप बोल सकते हो दाढ़ी वाली हवसी लड़की। नहीं समझे? रुको समझाता हूं, ये देखो। You in the year you lose, but you in the year you lose। देखो देखो, इसके हाथ की तरफ देखो, मतलब इसका हाथ रुका ही नहीं रहा, घुसा ही चला जा रहा है। मतलब यार इतना हवस भरी है, बंदे से कंट्रोल नहीं हो रहा कि गाना खत्म कर लूं उसके बाद जो हरकतें कर लूं। मतलब फिंगरिंग करने के लिए मरा चला जा रहा है। सोच लो कि हवस का लेवल कहां पहुंच चुका है इसका। मतलब यार हद है। मतलब हवसी मतलब इतने ज्यादा कैसे यार? छोड़ यार, इस इंसान के बारे में बात क्या करूं। ये इंसान है ही साला इतना भूखा। मतलब नहीं समझे? रुको देखो, पहले इसको ये देखो। समझोगे मैं किस बारे में बात कर रहा हूं? मतलब इस इंसान के अंदर इतनी भूख है कि रुका ही नहीं जा रहा। मतलब गाने में ही सब करना है, इसे गाने में ही भूख का बताना है, गाने में ही हंसीपना फैलाना है इस इंसान को। और इस इंसान की खासियत, इस इंसान को खाने की भूख नहीं है, इसकी भूख अलग ही है। इसकी भूख है ड्रामा, मराना। समझे? रुको मैं बताता हूं, ये देखो। Let me serve you bitch lasagna। Let me serve you bitch lasagna। अबे एक चीज बता, तू बिच लजानिया सर्व कर रहा है कि मराने की तैयारी कर रहा है? क्योंकि ऐसे लोग इतना सिर्फ 2 ही कंडीशन में झुकते हैं, या तो इन्हें जूते के लेस बांधने हो या फिर गांड मरानी हो। और इसको देख के नहीं लगता ये जूते के लेस बांधता होगा, इसको देख के तो लगता है ये सिर्फ जूते खाता होगा। क्यों मराने की इतनी क्या जल्दी है? ऐसे ऐसे पोज क्यों मार रहा है? और इतना सब बकचोदी फैलाने के बाद भी इस इंसान का कहना है कि ये इस फील्ड में 9 ईयर से है। मतलब ये यूट्यूब पे 9 ईयर से है। अबे इसको कोई समझा? 39 ईयर से है टी सीरीज। मतलब ये जब दुनिया में आया भी नहीं था उससे पहले से टी सीरीज चल रहा है। उसने तो आज तक ऐसी कोई बकचोदी ना फैलाई जो तू 9 ईयर में फैला चुका रे। और तेरी मुझे तो ये समझ नहीं आ रही इतनी फटकी हो रही है टी सीरीज के नाम पे। है तुझे मतलब सोच के बैठा है कि तू पीछे जाके रहेगा टी सीरीज से? इतनी फटती है तेरी, इतना खौफ है, हद है यार बहनचो। बस यार आज की बकचोदी यहीं खत्म करते हैं। लेकिन यार ये बकचोदी नहीं थी, ये सच था कड़वा, क्योंकि PewDiePie है ही भड़वा। ठीक है, तो बस यार यहीं पे वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना। तो बस यहीं तक थी। और आज सब्सक्राइब की नहीं बोलूंगा यार, आपको अच्छी लगी तो आप खुद कर लेना, क्योंकि ये मेरा इस वीडियो को बनाने का मेन मोटिव था PewDiePie की असलियत बताना, या फिर वो क्या चाहता है उसकी रेड मारना। ठीक है, तो बस वीडियो खत्म करता है। बाय बाय, टाटा। जितने भी बड़े हो रहते लंड के जो नीचे, चैनल जितने भी बड़े हो ठहरे ये तो कोरे चूतिए ही। मूड देंगे तेरे ऊपर तो सुनामी आएगा। तू क्या तेरा स्वीडन पूरा यूरिनेशन कहलाए। लजानिया मुंह पे थोप ले, लजानिया मुंह पे थोप ले, लजानिया मुंह पे थोप ले, लजानिया। ब्यूटी तेरी माँ की, माँ की तेरी माँ की, तेरी माँ की, तेरी माँ की, ब्यूटी तेरी माँ की, माँ की।